नाज़रीन, आप देख रहे हैं WM TV DFN। लोग पूछते हैं सर्विस क्या होती है, तो ये जो मैं आपको दिखाऊंगा ना इस वीडियो में, ये पिक्चरें जो दिखाऊंगा ये सर्विस होती है। ये पल्सेटर देखें कितना गंदा है, इसको अच्छे से नीट एंड क्लीन करना सर्विस। ये टब देखें कितना गंदा है, इस टब को नीट एंड क्लीन करना सर्विस। ये टब देखें, ठीक है जी, इसको आप इंटरनल देखें कितना गंद जमा हुआ है, इसको नीट एंड क्लीन करना सर्विस। ये मुकम्मल वॉशिंग मशीन की बॉडी के पार्ट चेकिंग करना सर्विस। ये जो टब है इतना गंदा है, इसको अच्छे तरीके से नीट एंड क्लीन करना सर्विस। इस टब को देखें, ये भी नीट एंड क्लीन करना सर्विस। ये नीट एंड क्लीन है, आफ्टर सर्विस देख सकते हैं नीट एंड क्लीन है। ये सर्विस के दौरान इसमें लिक्विड वगैरह डालना, इसको अच्छे तरीके से मैल कचाल को फारग करना सर्विस। ये सारी की सारी जो पिक्चरें आपको दिखा रहा हूँ ये सर्विस है, ठीक है। और ये सर्विस तब होती है जब आपको किसी मशीन को खोल के उसके तमाम पार्ट्स निकाल के उनको अच्छी तरीके से वॉश करके फिर दोबारा से फिट करना सर्विस कहलाता है। तो ये भी देख सकते हैं टब कितना गंदा है, ठीक है जी। ये सारी मैल कचैल कहाँ से आती है? ये कपड़ों की मैल कचैल होती है जो वॉशिंग मशीन के पार्ट्स के साथ जम जाती है वक्त के साथ साथ। तो लिहाजा अपनी वॉशिंग मशीन की सर्विसेज लाजमी तौर पर करवाएं। 3 साल हो गए हैं, 4 साल हो गए हैं, 2 साल हो गए हैं, 1 साल हो गया यूज़ करते हुए, दैन अपनी वॉशिंग मशीन की सर्विस लाजमी तौर पर करवाएं, क्योंकि वॉशिंग मशीन की सर्विस एफिशिएंसी को बढ़ा देती है। देर पा लाइफ टाइम वॉशिंग मशीन आपने यूज़ करनी होती है। आप वॉशिंग मशीन को ऐसा पार्ट ना समझा करें जी कपड़े धो लिए हैं और बस ठीक है। लेकिन अगर आप उसका ख़ास ख्याल रखेंगे, अच्छे तरीके से उसको यूज़ करेंगे, नीट एंड क्लीन रखेंगे, तो वो देर पा चलेगी, लाइफ टाइम चलेगी, आपको तकलीफ़ से बचाएगी। तो आजकल सर्दी भी है, ठीक है, और फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन ख़ास तौर पर इनके पार्ट्स महंगे होते हैं। अगर रिपेयरिंग का कोई इशू आ जाए और अनबैलेंसिंग का कोई इशू आ जाए, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा हैवी खर्चे हो जाते हैं। तो लिहाजा केयरफुल अपनी वॉशिंग मशीन की सर्विस लाजमी तौर पर करवाएं। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। अगर आप लोगों ने सर्विस करवानी है तो स्क्रीन पर जो नंबर चल रहा है इस पर रब्ता करें और अपनी वॉशिंग मशीन की सर्विस आपने घर पर करवाएं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, न्यू टॉपिक के साथ।